ये पेशेंट वेंटिलेटर पे है। ये ऊपर वाला जो ग्राफ है वाइट कलर का, ये प्रेशर ओवर टाइम ग्राफ है। एक्स एक्सिस में टाइम है और वाई एक्सिस में प्रेशर। इसको और पेपर में समझते हैं। ये है 0 सेंटीमीटर ऑफ वाटर, और ये ऊपर जैसे जैसे जाएंगे प्रेशर 1 2 3 4 5 6 7 करके बढ़ता जाएगा। यहाँ से इंस्पिरेशन चालू हो रहा है और वो जो पीक तक जा रहा है वो पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर है। फिर वहाँ से एक्सपायरेशन चालू हो रहा है, और ये जो लेवल है वो है पीप। 0 से ऊपर तक जहाँ तक बेसलाइन प्रेशर रिमेनिंग हो रहा है, बोथ इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन रेट, वहाँ से नीचे प्रेशर नहीं आ रहा है, वो पीप लेवल होता है। वहाँ से हम जान सकते हैं सर्किट में कोई लीक है कि नहीं, ऑटो पीप जनरेट हो रहा है कि नहीं। अगर ऑटो पीप जनरेट हो रहा है, जैसे ब्रोंकोस्पाज्म वगैरह में ऑटो पीप जनरेट होता है, तो वो सब हम वहाँ से चेक कर सकते हैं। हम इंस्पायरेशन का टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं, एक्सपायरेशन का टाइम भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ये है TI, ये है इंस्पायरेटरी टाइम, और TE एक्सपायरेटरी टाइम। वहाँ से लेकर वहाँ तक कितना सेकेंड हो रहा है